के आई थिंक बाइक को धो लेना चाहिए। गाइस बाइक धो लेते हैं हम, हाईवे ड्राइवर है गाइस। ये देखो गाइस कहाँ पे रोकी है बाइक। सो गाइस अभी हम इस रास्ते से जा रहे थे तो इतना पानी देख के हमने सोचा क्यों ना हम अपनी बाइक ही धो लें। तो गाइस बाइक धो लेते हैं अभी। तो जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो गाइस जल्दी जल्दी। देखो आगे भी ब्लॉग यार काफ़ी अच्छा ब्लॉग है, तो देखो जल्दी जल्दी और सब्सक्राइब कर देना जल्दी से। अभी देख सकते हो गाइस पानी के बीच में धक्का लगा रहे हैं इसको। कुछ अलग करना चाहते हैं इसके साथ। मारो पीछे। अपने रास्ते पे आ चुके हैं हम लोग। जो भी देखे सब्सक्राइब करना गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।